वेट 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 वेट, क्या आपको भी मेरी तरह हिचकी आती है? मुझे पता है आप भी मेरी तरह हिचकी आने के बाद पानी पीते होंगे, लेकिन दोस्तों आपने नोटिस किया होगा पानी पीने के बाद भी लगातार हिचकी होती रहती है। मेन सवाल ये है दोस्तों कि हमें हिचकी आखिर क्यों आती है। देखो, इसके पीछे कई कारण हो सकते हैं, पर कुछ बातों को जानना आपके लिए जरूरी है। आइए जानते हैं कब आती है हमें हिचकी। देखो, सांस लेने की प्रक्रिया के दौरान फेफड़ों में हवा भर जाती है। इस वजह से सीने और पेट के बीच का जो हिस्सा होता है, जिसे हम डायफ्राम कहते हैं, उसमें कंपन होती है और वो सिकुड़ जाता है। इस तरह से सांस लेने का जो फ्लो होता है वो टूट जाता है और हिचकी आने लगती है। इसके अलावा ज्यादा मसालेदार व तीखा भोजन करने से और शराब के अत्यधिक सेवन के कारण भी लोगों को हिचकी होने लगती है। वही जो लोग जल्दबाजी में बिना चबाए खाने को सीधे निगलने की कोशिश करते हैं, उन्हें भी कई बार हिचकी आने लगती है। तो दोस्तों, इन्हीं कारणों से हमें हिचकी आती है। पर क्यों आती है हिचकी जैसी आवाज? देखो, डायफ्राम के सिकुड़ जाने से लोगों का जो वोकल कार्ड होता है वो क्षण भर के लिए बंद हो जाता है। यही कारण है कि मुंह से हिचकी की ध्वनि निकलती है। आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे हो। प्लीज लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।